दोस्तों, अभी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो वीडियो मैंने क्या बताया हूँ। हीरो पैशन गाड़ी है, इसमें क्या प्रॉब्लम दे रहा है कि एक साउंड आ रहा था, जैसे या स्कूटर दोगे या टिक टिक करके साउंड आता है, बहुत ज़ोर से साउंड आता है। तो ये साउंड मैंने कैसे सॉल्व किया हूँ, और कभी बाई चांस आपके पास गाड़ी आए जो प्रॉब्लम जैसे मैंने सॉल्व किया उसी तरीके आप भी सॉल्व कर सकते हो। तो ये दिख रहा होगा आपको, ये पैशन गाड़ी है, इसमें एक साउंड आपको सुनाई दे रहा है, देख लीजिए। बंद हो गया, अभी वापस स्टार्ट करता हूँ मैं। इसका साउंड सुनिए, साउंड जो आ रहा है इसमें, ऐसे सेम साउंड पिस्टन का भी आता है और कनेक्टिंग रॉड का भी आता है। अभी इसमें जो ओपन करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या चीज़ का साउंड है। कभी भी साउंड आ रहा है आपके भी गाड़ी में तो उसको चीज़ पहले चेक करना चाहिए, तब जाके इंजन खोलना चाहिए। कभी कभी क्या होता है, पिस्टन ख़राब हुआ रहता है, पिस्टन के अंदर प्ले ज़्यादा आ जाता है, तो जब आप इसको एक्सीलरेटर दोगे हल्का से तो आवाज़ चले जाता है, कभी कभी आवाज़ ज़्यादा भी आता है, और स्लो रहेगा आवाज़, कभी होगा कभी नहीं आता है। तो ऐसे प्रॉब्लम बहुत कम गाड़ी में आता है। पहले मैं आपको वापस एक बार स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं। अभी देखिए इसका साउंड नहीं आ रहा है, अभी आस्ता तो देखो साउंड इसका चेंज होता रहेगा। थोड़ा गाड़ी को मैंने गर्म किया हूँ मैं। देखिए अभी भी ये देखो आवाज़ बढ़ रहा है इसमें। अभी देखिए और आवाज़ बढ़ रहा है। अभी मैं थोड़ा हल्का स्पीड कर देता है। आवाज़ नहीं आ रहा, इसको स्लो करो तो थोड़ा हल्का से आवाज़ आता है। जब लोडिंग पड़ता है, तभी भी आवाज़ आता है, तो पहले पिस्टन चेक करना चाहिए। अभी सब इसको मैं ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा क्या चीज़ है गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है। पहले सब चीज़ ओपन कर लूँ, जैसे ये इसको बोला जाता है हेड, और ये ब्लॉक है। ये पूरा सो ओपन करने के बाद वापस एक बार रिपीट कर रहा हूँ, ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ पिस्टन का प्रॉब्लम है कि कनेक्टिंग रॉड का प्रॉब्लम है। होता है पिस्टन के अंदर बहुत सारा इसमें जो प्ले होता है, इसमें प्ले आ गया हुआ है। अब इसमें गैप भी दिख रहा होगा आपको, साइड में गैप दिख रहा है पूरा, समझ लो जो प्ले बहुत ज़्यादा प्ले हो चुका हुआ है, इसलिए जो पिस्टन में तो है आवाज़ आ रहा था। तो ये नंबर जो साइज़ होता है पिस्टन का साइज़, अभी इसको हो सकता है पूरा ब्लॉक ही चेंज करना पड़े, क्योंकि आपको उसका साइज़ दिखा रहा हूँ मैं। क्योंकि पूरा इसमें जो प्ले होता है पिस्टन में बहुत ज़्यादा प्ले हो गया हुआ है, इसलिए जो पिस्टन के अंदर साउंड बहुत आ रहा था। अब इसका नंबर अगर देखने जाएंगे तो 75 ये देखिए पिस्टन नंबर है, तो समझ लो अभी अगर पिस्टन डालेंगे तो 100 नंबर को हो जाएगा। तो आपको कभी बाई चांस आपके पास बजट कम है तो आप पिस्टन भी डाल सकते हो, नहीं तो आपके पास बजट थोड़ा ज़्यादा है तो पिस्टन ब्लॉक डाल देना चाहिए। अगर 75 हो गया या 50 नंबर हो गया या 100 नंबर हो गया, तो इसमें आपको क्या है, एवरेज जो होता है माइलेज वो आपको बराबर परफेक्ट मिलेगा नहीं। अभी मैं क्या करूँगा, पूरा ये ब्लॉक किट होता है, पूरा ब्लॉक किट डालूँगा और फिर डाल के आपको स्टार्ट करके बताऊँगा। ब्लॉक किट का जो प्राइस होता है, मैं अभी नया लेके आऊँगा तो उसका प्राइस भी बता दूँगा, और इसमें मैं और भी क्या काम करता हूँ आपको वो भी बता दे रहा हूँ। सबका काम करने का अलग तरीका होता है, मैं बहुत सारे ऐसे वीडियो बता चुका हूँ मैं। इसको बोला जाता है वाल। तो हम लोग मैं क्या करता हूँ, वाल जो होता है वाल भी चेक करा लेता हूँ। अगर वाल भी ख़राब है, गाइड भी ख़राब है, तो हम लोग मैं वो भी चेंज करा देता हूँ। क्योंकि क्या होता है, घड़ी घड़ी इसको हेड ब्लॉक को नहीं खोलना पड़ता है, तो इसको जो ना हम पहले चेक करा, कभी बाई चांस दोनों ख़राब है तो हम दोनों भी चेंज करा देते हैं। इसलिए रिपीट कर रहा हूँ, आपको किसी को समझ में आता है, किसी को समझ में नहीं आता है। तो कभी भी बाई चांस से जो वाल होता है, वाल अगर ख़राब है, वाल गाइड ख़राब है, तो ये भी चेंज करा देना चाहिए। नहीं आप सोचोगे पिस्टन ख़राब है तो पिस्टन डाल दो, ऐसे नहीं, दोनों चीज़ काम करा देना चाहिए। दोस्तों, मैंने आपको उसमें नहीं बता पाया था कि इसका जो ब्लॉक का है, मैंने खाली आपको प्राइस बताने जा रहा था। जो प्राइस होता है ब्लॉक का आप देख लीजिए। अभी ये नया ये ब्लॉक होता है, नया ब्लॉक है, ये हमको आया अभी 2100 रुपया आया, 2100 रुपया ये खाली ब्लॉक। इसका कीमत अभी बढ़ चुका हुआ है, कुछ 2200 रुपया ऊपर के प्राइस है। और ये इसको बोला जाता है हेड। मैंने हेड का भी रिपेयरिंग करके, इससे वाल सब चीज़ रिपेयरिंग करके लगा चुका हूँ मैं।
तो इसका जो टोटल खर्चा आया समझ लो 21 रुपया ये आया हुआ है। इसके अंदर वाल गाइड ये हमारे इधर लिए कुछ 700 या 800 रुपये कुछ लिए हुए पूरा। इसको वाल भी उनके पास से गाइड भी डाल के। तो जो इसका जो साउंड था कनेक्टिंग रॉड का साउंड नहीं था, इसका जो पिस्टन होता है पिस्टन का साउंड था। अभी हमने इसको फिटिंग करके गाड़ी चला भी लिए, कम से कम 50 किलोमीटर के ऊपर गाड़ी चल चुकी हुई है। और इसका जो टाइपिट होता है जो सेटिंग करने का, अभी मैंने इसको सेटिंग नहीं किया हूँ, हल्का सी लूज रखा हूँ। इसलिए कभी कभी क्या होता है टाइट रखते तो टाइट रखने की वजह से कभी कभी प्रॉब्लम देता है गाड़ी। कभी भी थोड़ा से चला के यूज़ करके फिर टाइपिट जो होता है टाइट करना चाहिए। अभी हम गाड़ी स्टार्ट आपको करते, पहले वाला साउंड और अभी में साउंड बहुत फ़र्क है। कभी कभी क्या मालूम पड़ता है कि हमारी गाड़ी का कनेक्टिंग रॉड ख़राब है, तो ये पिस्टन होता है, पिस्टन के अंदर प्ले आ जाता है, तो पिस्टन तो आवाज़ उसी तरीके मारता है जिस तरीके कनेक्टिंग रॉड मारता है। अभी हम गाड़ी स्टार्ट करते पहले इसको, फिर आप साउंड सुनिए। देखिए जो साउंड पहले आ रहा था टिक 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 वो साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए और थोड़ा स्पीकर दे देता हूँ। इसका जो साउंड है अभी टाइपिट का भी मैं टाइट कर दूँगा। इसका जो साउंड पहले था अभी वो साउंड बंद हो चुका हुआ, 100% साउंड बंद हो गया हुआ है। अब इसको हम टाइपिट को टाइट करते फिर आपको इसका साउंड वापस सुनाते साउंड कैसे आता है। कभी क्या होता है पिस्टन जैसे आप नया डाल दिए, वाल भी नया डाल दिए तो अच्छे से टाइट कर देते, सेटिंग कर देते हैं टाइपिट। तो ऐसे आपकी मर्ज़ी है, आपके ऊपर आप कैसे काम करते हो। मैं तो थोड़ा पहले लूज़ रखता हूँ, फिर उसके बाद में इसको हम टाइट रखते थोड़ा चलने के बाद। कभी कभी 700 किलोमीटर कस्टमर बोल देते हैं 700-800 किलोमीटर चलाने के बाद टाइपिट सेटिंग कराओ। अगर इतना किलोमीटर सेटिंग करें कभी बैठने में तो प्रॉब्लम होता है। कभी कभी क्या होना है वाल टाइट हो जाता है, इसे टाइट मतलब वैसे ऊपर आ जाता है तो इंजन का कंप्रेसर डाउन हो जाता है। तो हल्का से लूज रखना चाहिए। आप खड़ी गाड़ी में कम से कम 2 या 3 लीटर पेट्रोल यूज़ करोगे, खड़ी गाड़ी से मतलब रनिंग नहीं करोगे तभी भी जो ना बाद में टाइपिट सेटिंग कर सकते हो। जल्दी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम नहीं आता है। नहीं तो क्या होता है आप सेटिंग कर दिए, सेटिंग करने के बाद कस्टमर को दे दिए, कस्टमर ने कैसे गाड़ी चलाया वो तो आपको भी नहीं मालूम पड़ेगा, क्योंकि कभी कभी प्रॉब्लम देता है गाड़ी में, कोई गाड़ी में। तो आप लोग अगर हमारे वीडियो को देख के आप काम करना चाहते हो तो जो टाइपिट होता है तुरंत उसको सेटिंग नहीं करना है, उसको थोड़ा यूज़ करके तब सेटिंग करना है। या आप कस्टमर को बोल सकते हैं कि भाई कि 700 या 800 किलोमीटर चलने के बाद आप टाइपिट सेटिंग करा लो। क्योंकि कभी कभी क्या होता है गाड़ी ज़्यादा रनिंग होता है तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम वापस देता है। 1 महीना या 2 महीने या 3 महीने में भी प्रॉब्लम देता है, या 10 दिन में प्रॉब्लम देता है। दोस्तों वही पैसन हमारे पास अभी वापस समझ लो, जो टाइपिट था हमने टाइपिट से अभी टाइट कर दिए, जो आवाज़ आ रहा था। तो ये जो होता है समझ लो 700-800 किलोमीटर चलने के बाद मैं इसका इंजन ऑयल बदली कर देता हूँ। वापस एक बार आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, सबको काम करने के जो तरीका होता है अलग होता है। अभी हम गाड़ी आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ मैं। अभी इसका आप साउंड सुनिए, साउंड कैसे आता है। अभी इसको ये देखिए साउंड आपको दिख रहा होगा इसका। ये देखिए समझ लीजिए साउंड जो होता है, जो इसका जो टाइपिट का आप सुने थे अभी वीडियो में, समझ लो ना वो टाइपिट का था। हमने उसको सेटिंग कर दिया। सेटिंग करने के बाद देखो इंजन का साउंड जो होता है एकदम स्मूथ हो चुका हुआ है। अभी गाड़ी को बंद कर दे रहा हूँ मैं। आवाज़ अभी इसमें गाड़ी में एकदम समझ लो टाइपिट सेटिंग करने का जो होता है, मैं थोड़ा किलोमीटर चलाने के बाद फिर उसको हम टाइपिट सेटिंग कर देते। तो टाइपिंग जल्दी सेटिंग करेंगे, उसमें क्या होता है गाड़ी ज़्यादा रनिंग रहता है तो कभी कभी बाई चांस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आता है।